हाय फ्रेंड्स, वेलकम टू प्रियंका's किचन। आज हम बनाएंगे माइक्रोवेव में बेसन ढोकला। बेसन ढोकला बनाने के लिए मैंने इधर 2 बाउल बेसन लिया है, 2 चम्मच चीनी, टेस्ट के लिए नमक, इनो। मैं ये ढोकला इनो डाल के बनाने वाली हूँ। आप साइट्रिक एसिड डाल के भी बना सकते हो। मैंने प्लेन इनो ली है, 2 टेबलस्पून, और हल्दी आधा टेबलस्पून। तड़का बनाने के लिए राई 2 टेबलस्पून, कटी हुई हरी मिर्च, हींग। इन गार्निशिंग के लिए ड्राई कोकोनट कद्दूकस करके लिया है और हरा धनिया। सबसे पहले ढोकला बनाने के लिए ढोकला का बैटर बनाना है। इसमें डालते हैं टेस्ट के लिए नमक, चीनी, हल्दी भी इसमें डाल देते हैं। उसके साथ साथ 2 टेबलस्पून ऑयल भी इसमें डालते हैं ताकि ढोकला बहुत अच्छा से सॉफ्ट बन जाएगा। सारी चीज़ों को अच्छी तरह से मिक्स करेंगे। मिक्स होने के बाद थोड़ा थोड़ा पानी डाल के इसका बैटर भूनना है। अच्छा से उसको भूनना है ताकि इसमें से कोई भी गुठलियाँ नहीं रहनी चाहिए। देखो, इनो से भी माइक्रोवेव में ढोकला बहुत अच्छा बन जाता है। आप ज़्यादा तीखा खाना पसंद करते हैं तो इसमें आप थोड़ी लाल मिर्च पाउडर भी डाल सकते हो, नहीं तो ब्लैक पेपर भी। देखो कितना अच्छा, बहुत स्मूथ बैटर बन गया है। अभी इसको थोड़ा पतला करना है। मैं और थोड़ा पानी डालती हूँ। देखो, इस तरह से मैंने ये बैटर बनाया है। बहुत ही स्मूथ बैटर हुआ है। अभी मैंने माइक्रोवेव सेफ कंटेनर लिया है। इसको चारों ओर से अभी मैं तेल लगाती हूँ। इसमें तेल डाला है और ये तेल चारों ओर से लगाना है ताकि ढोकला नीचे चिपकेगा नहीं। अभी इसमें डालना है सबसे लास्ट में इनो। पहले नहीं डालना है। जब आप ढोकला बनाते समय लास्ट में इनो डालते हैं तो अच्छा से वो फूल के ऊपर आएगा और अच्छी तरह से उसको मिक्स करना है। देखो, पूरा ये पीठ फूल के ऊपर आया है इनो डालने के बाद। अभी इनो डालने के बाद सब मिक्स किया है। अभी इसमें कंटेनर में सब मिश्रण डालना है। देखो, मैंने सारा मिश्रण इसमें डाला है। अभी इसको देखो, ये बैटर मैंने इस कंटेनर में डाला है। अभी इसको 2 मिनट के लिए ही सेट करना है। सिर्फ 2 मिनट में ये बेसन का ढोकला बनके तैयार हो जाएगा। देखो, 2 मिनट मैंने इसको निकाला है। अभी देखते हैं। अच्छा, देखो अच्छा से ढोकला बन गया है क्योंकि जो इसमें बैटर है इसको चिपकता नहीं है। मैंने सबसे पहले इसको 2 मिनट के लिए रखा था। बाद में निकल के देखा तो थोड़ा बैटर ऊपर से दिखता था जैसे। फिर से मैंने इसको 2 मिनट के लिए सेट किया है माइक्रोवेव में। मीन्स मुझे इतना सारा ढोकला बनाने के लिए 4 मिनट लगे हैं। अभी इस ढोकला को थोड़ा ठंडा होने देते हैं। तब तक इसके लिए तड़का बनाते हैं। पैन गरम करने के लिए रखा है। इसमें अभी डाल देते हैं
1 टेबलस्पून तेल। देखो ये ढोकला भी ठंडा हुआ है, तेल गरम होते हैं। तब तक के लिए मैं ये ढोकला निकालती हूँ। वाह, देखो कितना अच्छा ढोकला बन गया है। देखो तेल भी गरम हुआ है। अभी इसमें डालते हैं ये राई। राई डालने के बाद इसमें सिर्फ 1 पिंच हींग डालना है। अभी मैं इसमें डालती हूँ एक कटी हुई हरी थोड़ा नमक भी इसमें डाल देती हूँ। अभी इसमें डालते हैं 1 कप पानी। चीनी भी इसमें डाल देते हैं थोड़ी। और हाँ, ये लेमन जूस लिया है, 1 चम्मच लेमन जूस भी इसमें डाल देते हैं। इसको थोड़ा उबाल आने देते हैं। तब तक ये जो बना हुआ ढोकला है इसको कट करते हैं। देखो कितना अच्छा ढोकला बन गया है। ढोकला कट किया है, इसको भी उबाला है। गैस ऑफ कर। अभी मैं इसको सर्व करती हूँ। वाह, देखो कितना अच्छा ढोकला बन गया है। देखो इस तरह से, देखो इस तरह से ढोकला कट किया है। अभी इसमें डालना है ये बना हुआ तड़का। इस तरह से इसके ऊपर भी ये ड्राई कद्दूकस किया हुआ ड्राई नारियल भी इसके ऊपर डाल देते हैं। और इसके साथ ये हरी मिर्च। देखो सिर्फ 4 मिनट में गर्मा गर्म ढोकला बनके तैयार है। आप भी इनो डाल के ढोकला बनाइए। बहुत जल्दी से माइक्रोवेव में ये ढोकला बन जाता है। आप भी ढोकला बनाइए, खाइए, आपको भी बहुत पसंद आएगा। आपके अनुभव शेयर कीजिए। मेरे चैनल के लिए जरूर लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। फिर हम मिलते हैं नई नई रेसिपी के साथ।